बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट ओडिशा आज 4 दिन भयंकर कालबैशाखी प्रबल वर्षिब 20 जिला को चेतावनी जारी कला पाणीपाग विभाग जाना क्यों सब जिला कौन रही डिटेल्स इनफर्मेशन क्यों सब जिले में प्रबल वर्षिब ता पूर्व वीडियो को लाइक करूँ जदि पार्टी आपंकर सांग साथी मान भिडटी को सेयार करनी जदि फ्रेंड्स आपने आमर चैनल में नुआ ही भिड देखुं पूर्व केवे भी सब्सक्राइब करना तेज निहाती चैनल को सब्सक्राइब करने सहित पाखे आसुवा बेल आइकन को बजाय रखता तेज ओडिशा आज 4 दिन प्रबल वर्षिब बिजुली घड़घड़ी सहित प्रबल अति प्रबल वर्षा नहीं राज्यर विभिन्न जिला को ऑरेंज और येलो वार्निंग जारी करिछि भुवनेश्वर स्थित आंचलिक पाणीपाग केन्द्र आसंता 24 घंटा मध्य बिजुली घड़घड़ी सहित प्रबल अति प्रबल वर्षा 9 जिला को ऑरेंज वार्निंग जारी होता बेले 11 जिला को येलो वार्निंग जारी कर ऑरेंज वार्निंग जारी होता जिला गुड़िक है सुंदरगढ़ झारसुगुड़ा संबलपुर बरगढ़ देवगढ़ केन्दुझर मयूरभंज बालेश्वर भद्रक तेज यह समय पवन बेग घंटा प्रति 50 ରୁ 60 किलोमीटर रहिबो। सेहीपरि येलो वार्निंग जारी होता जिला गुड़िक है केन्द्रापड़ा जाजपुर ढेंकानाल अनुगुल बौद्ध सोनपुर बलांगीर नुआपड़ा कलाहांडी कंधमाल और नवरंगपुर एही जिला गुड़िक पवन बेग घंटा प्रति 40 ରୁ 50 किलोमीटर रहा आकलन कर आज और आसंता काली राज्यर विभिन्न स्थान में जहाँकि विभिन्न जिले में वर्षा हेबार संभावना रही एभली वर्षा आसंता 26 तारिख पर्यंत लगे रही विभाग कही तेज सुंदरगढ़ देवगढ़ केन्दुझर मयूरभंज बालेश्वर भद्रक केन्द्रापड़ा जगतसिंहपुर जाजपुर कटक पुरी ढेंकानाल और अनुगुल जिला को बिजुली घड़घड़ी सहित वर्षा येलो वार्निंग जारी कर जिले में पवन बेग घंटा प्रति 60 ରୁ 70 किलोमीटर रहीपरि पुरी खोर्धा नयगढ़ गंजाम गजपति रायगड़ा कोरापुट मलकानगिरी नवरंगपुर कलाहांडी कंधमाल बौद्ध सोनपुर बलांगीर नुआपड़ा बरगढ़ झारसुगुड़ा और संबलपुर जिला को बिजुली घड़घड़ी सहित वर्षा येलो वार्निंग जारी कर जिला गुड़िक पवन बेग 50 ରୁ 60 किलोमीटर रहा पूर्वानुमान करपरि येलो वार्निंग जारी होता जिला गुड़िक हूँ केन्दुझर मयूरभंज बालेश्वर भद्रक जाजपुर जगतसिंहपुर केन्द्रापड़ा कटक पुरी खोर्धा नयगढ़ गंजाम गजपति कंधमाल और कलाहांडी सेहीपरि पुरी नयगढ़ गंजाम गजपति जिला को बिजुली घड़घड़ी सहित प्रबल वर्षा नहीं येलो वार्निंग जारी होगा सहित यह सब जिले में प्रबल पवन बहिब।